आपका भी ज़्यादा लोड पड़ने के बाद देख सकते हैं इस तरह का रजिस्टर हीट हो जाता है। देख सकते हैं कोई भी चीज़ रहे आप बाज़ार में अगर शॉर्ट हो जाता है तो ये रजिस्टर बहुत ज़्यादा लोड लेने के बाद इस तरह अपने आप बोर्ड से ये ओपन हो जाता है। देख सकते हैं ये इसी तरह हीट हो जाता है ये रजिस्टर। देख सकते हैं इसमें ज़्यादा लोड पड़ने के कारण ये फ्यूज़ तरह काम करता है, लेकिन ये जल्दी कटता नहीं है। देख सकते हैं ये पूरा आग तरह लाल हो जाता है, जो कि बोर्ड में थोड़ा सा बोर्ड को नुकसान पहुंचा देता है। देख सकते हैं।